हेलो फ्रेंड्स। क्या आपके घुटने में हमेशा दर्द रहता है? क्या घुटने में सूजन आ जाती है? क्या आप सीढ़ियों पर चढ़ते हैं या उतरते हैं तो हमेशा एक आपके साथ प्रॉब्लम क्रिएट होता है? क्या आपके फैमिली में ऐसा कोई है, आपके दोस्त रिश्तेदार, जिनको साथ ये प्रॉब्लम होती है? तो फ्रेंड्स, जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर कहता है कि अर्थराइटिस है। और डॉक्टर क्या करता है फ्रेंड्स, आपको कैल्शियम सजेस्ट कर देता है और वो पेन किलर दे देता है। और कुछ दिन तक खाने के बाद, जब हम खाते हैं 3-4 महीने बाद, जब ठीक नहीं होता है, दोबारा एक्सरे होता है तो फिर बोलता है कि आपको ये घुटने का ऑपरेशन कराना पड़ेगा, आपको नी की रिप्लेसमेंट करानी पड़ेगी। फ्रेंड, बेसिकली ये प्रॉब्लम है क्या और ये कैसे होता है? तो फ्रेंड, अगर मैं बात करूं, जो हमारा घुटना होता है, जो कुछ इस प्रकार का होता है, जो दो हड्डियां इस तरह जुड़ी होती है, जो कि इस तरह वो सफल करती है। जब हम कहीं भी आते जाते हैं, जो भी हम एक्सरसाइज करते हैं फ्रेंड, सारा का लोड इस हड्डियों पे आता है। कुछ समय के बाद ये हड्डियां होती क्या है फ्रेंड, कुछ समय के बाद ये हड्डियां जो हैं, इसमें जो ग्रीस होता है इनके दोनों के बीच में, वो ग्रीस धीरे धीरे क्या कहते हैं, ख़त्म हो जाता है। और आपस में जब हड्डियां रगड़ खाती है फ्रेंड इस तरह, तो उसका होता क्या है, उससे हड्डियों में सूजन आ जाती है। और जो सूजन आती है उसको डॉक्टर कहता है कि नी को रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी फ्रेंड। लेकिन ये नहीं, नी रिप्लेसमेंट नहीं, ये केवल पोषक तत्वों की कमी है। अगर हम अपने खाने में कैल्शियम के साथ विटामिन डी, ओमेगा, इन सब चीज़ों को ऐड कर लेंगे फ्रेंड, ग्लूकोजामाइन को, तो हमारी ये सब चीज़ें दूर हो सकती है और हम बच सकते हैं फ्रेंड किसी भी तरह के बीमारी से, किसी भी तरह के ऑपरेशन से।